सर्च करें अवामी न्यूज़। मुल्क भर की ताज़ा तरीन खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। कोलकाता के बलियाघाटा में सुल्तान ट्रांसपोर्ट का एक बेकाबू ट्रक ने तवाज़ुन खोते हुए 3 दीगर गाड़ियों को टक्कर मार दी। वाक़या गुजरी रात का है, जिसमें खबर बनाए जाने तक किसी के ज़ख्मी होने की इत्तला सामने नहीं आई है।